Обязательно общими усилиями реализуем все эти планы. Сарі лого се мера анурод хе ки во лог іс чиз ко самже ки Росія ек кантрі хе, джо ки ек апне лого ко вапас леке ане чати хе, джо Луганськ ки резон ме ор Донбас резон ме ек ваха ки саркар се бахот ки тарике се провавит хо рахе, хам чати хе ки унко унка стан миле. И сделаем все, чтобы на эту нашу землю вернулся долгожданный мир. Хам чати хе ки хамаре дхарти пе, хамаре лог वापस आए, सुरक्षित वापस आए, और इसके लिए हम कुछ भी करेंगे। за это, за своих предков, за будущее детей, हमारे ancestors के लिए, जो कि उस Луганский और Донбасс region में कहीं ना कहीं उनके चीजें establish हैं, हम उनको वापस जरूर ही लेके आएंगे। हम एक कोशिश करते हैं कि एक लोगों के बीच में अपने ancestors की यादों को ताजा करें, जिसके लिए हम एक दो मिनट का चीजें रखेंगे। Спасибо. Данилад. Мы все понимаем. Я понимаю, как невыносимо тяжело сейчас. Я знаю, что это так сложно, это дочерям, павшим, их родителям, которые воспитали достойных защитников этих тяжелых, таких же, как и молодогвардии Краснодона, как и наши девушки, которые в годы Великой Отечественной войны боролись с нацизмом, отстаивали Донбасс. Их мужество, их атаку, और यूक्रेन के लुगांस्की और डोनबास रीजन के इस अटैक को हम कोशिश करेंगे कि ये हम अपने लोगों को सेव कर पाएं, ताकि इनके जो फ्यूचर जनरेशन हो, हमारे जो फ्यूचर जनरेशन हो, हमारे जो फैमिली हो, वो सेफली सांस ले सके, वो जी सके इस डर के, खौफ के माहौल से बाहर. На их нужды нужно откликаться сразу. Хаме зарурат хе ки ис чиз ка иммедиат акшн ле, таки хаме исилие хамне иммедиат акшн лия ис чиз ко самасте хуе. Предлагаю создать специальный государственный фонд. Ис саркар ки аутократии ко хатам карне ке лие хамне апне лого ко сейф карне ке лие хамне турант акшн лия. Мера пура саханбути е вор ме маре хуе лого се, унке паривар се. Он будет координировать предоставление социальной, повышение квалификации, в получении новой профессии. Отдельно हम पूरी कोशिश करेंगे कि ये सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है कि हम अभी इस वॉर के सिचुएशन में एक साथ रहें, सारे लोगों को सपोर्ट कर पाएं. हम एक लोगों से अनुरोध करते हैं कि ये सारी चीजें समझ पाएं और लोगों को एक तरीके से सपोर्ट कर पाएं, स्पेशली वैसे रीजंस जो वॉर से ज्यादा इफेक्टेड हैं. हमारे गवर्नमेंट का ये काम है कि अपने लोगों को समझ पाएं और अपने लोगों को वो सारे हेल्प दे पाएं जिसकी उन्हें जरूरत है, बिना किसी शर्त के, हर एक परिवार के लिए. मैं फिर से बोलता हूँ, ये सारे परिवार के लिए जो कि जिनका जो वॉर में जिनके घर में मृत्यु हुई है, हम उन सारे लोगों के लिए स्पेशली काम करेंगे, स्पेशली उनके लिए चीजें ध्यान में रखेंगे जिनके परिवार से हर इस वॉर की वजह से कोई न किसी в режиме реального времени будет решать возникающие вопросы. Обращаю внимание, уже в этом году структура фонда должна быть развернута во всех регионах Российской Федерации. Из вор, ко, джоки, Россия ке агентст ме, ес ситуэшн креет кия гя, хам пури кошиш каренге, ки е вор житна са джилди хо саке, хатам хо саке. Думаю, что в дальнейшем государственный фонд, о котором я сказал, может заниматься и этими важнейшими вопросами. Украинин гомент ор вестерн кантриз ка ек бахот бада рол хе, унхе ис бат ко самаджна хога ки кия хе. Создание специального фонда не снимает ответственности.
एक टाइप से लोगों एक टाइप के सरकार के साथ साथ में बैठ के काम करना बहुत जरूरी है। सारे दुनिया के लोग लीडर से मैं अनुरोध करता हूँ कि साथ में बैठे इस सिचुएशन को समझे ताकि ये समस्या हल हो पाएगी। ये सिर्फ एक रशिया की समस्या नहीं है, ये पूरे दुनिया की समस्या है। ये सारे जगह वेस्टर्न एशिया एशियन कंट्रीज यूरोपियन अफ्रीकन सारे कंट्रीज की समस्या है। हम पूरी कोशिश करेंगे आप एक दूसरे को सपोर्ट करें ऐसे वॉर के सिचुएशन में। Переносят тяготы фронта кадровые военнослужащие, мобилизованные и добровольцы. Речь о снабжении и оснащении. Обе же contemporary situation है, एक वॉर का उसमें एक कंट्री है जिसमें जिसका जिसका हेल्प एक इनडायरेक्टली यूरोपियन यूनियन और या फिर अदर कंट्रीज नेटो फॉर दैट एग्जांपल अगर हेल्प कर रहे हैं तो हमें इस चीज को आउटराइटली हमें तुरंत उस चीज को इनकार करना होगा कि ये सही नहीं है। ये जो है ये सारी चीजें एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे नेशनल प्लेटफॉर्म पे इस चीज को बोलना बहुत जरूरी है। служба в зоне специальной военной операции तो स्पेशल स्क्वाड फोर्स जो कि एक बहुत ही रशिया से या फिर यूक्रेन से जिसको भेजा गया है वहां पे भी हमारे लोग हैं, हमारे और आपके जैसे लोग हैं, उनको इसलिए ये समझना बहुत जरूरी है कि वॉर इज नॉट अ गुड फॉर एनीवन। सारे सारे जो पार्टिसिपेंट्स है दिस स्पेशल वॉर में उनका ऑलमोस्ट 4 मिलियन पीपल ऑलरेडी वॉर में पार्टिसिपेट कर चुके हैं, लेकिन हम सारे लोगों का ध्यान रखते आए हैं और रखेंगे। हम पूरी कोशिश करते हैं कि हमारे जितने भी वॉर के मेंबर्स हैं, जितने भी आर्मी हैं, उनका उनका पूरा ख्याल रखा जाए क्योंकि वो एक कंट्री के लिए स्पेशल स्पेशली आप एस्टैब्लिश कर रहे हो, एक सर्विस दे रहे हो एक, और उनके सर्विस बहुत जरूरी है ताकि वो क्योंकि अपने कंट्री के लिए लड़ रहे हैं। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि फर्दर जो कुछ भी हो पाएगा उन लोगों के लिए हम पूरी कोशिश करेंगे। कंटेम्प्ररी फ्यूचर और बिना किसी कंडीशंस के हम पूरी कोशिश करेंगे कि ये जो भी लोग वॉर में अपने कंट्री के लिए लड़ रहे हैं उनके लिए हम पूरी पूरे वो सारी चीजें कर पाएंगे जिसकी जरूरत है उन्हें। уровень оснащения ядерных сил сдерживания России новейшими системами हम अभी इसमें अभी ये हमारे पे इल्जाम लगाया जा रहा है कि हमने न्यूक्लियर वेपन यूज किया है। हम इस बात पे दोबारा से बोलना चाहते हैं कि न्यूक्लियर वेपन जिसकी बात यूरोपियन यूनियन या फिर दूसरी कंट्री कर रही है इसका कहीं से प्रमाण दिखाए, हमने कभी यूज नहीं किया। सारे लोग ऑफिसर्स एंड द अदर पीपल जो भी इस कंट्री के लिए सर्व कर रहे हैं हम ये जानना चाहते हैं कि क्या वो इतने बड़े इल्जाम के लिए क्या वो उन्होंने पास कभी कुछ सर्व किया या फिर कुछ किया या फिर क्या किया कि आपने मेरे हमारे ऊपर रशिया के ऊपर इतने बड़े इल्जाम लगाए। हमारे कंट्रीज हमेशा से कभी से वॉर नहीं चाहते थे, लेकिन हम आपको फिर से बताना चाहते हैं कि ये बहुत जानना जरूरी है कि क्योंकि रशिया के लिए ये कहा जा रहा है कि रशिया ने अटैक किया, ये जानना बहुत जरूरी है कि हमने को नहीं शुरू किया, ये अदर पीपल शुरू किए। हम ये पूरे ओपनली कह रहे हैं कि ये हमने नहीं शुरू किया, ये कहीं ना कहीं से दूसरे तरफ से शुरू हुई थी। ये सारे काम जो आप करते आ रहे हो ये आगे चलेगा नहीं, क्यों? क्योंकि हम अपने कंट्री के लोगों को अपने रशियन लोगों को के उसके डिफेंस के लिए कुछ भी कर पाएंगे। развернуть их массовое серийное производство. И такая работа масс продакшн की भी अगर जरूरत पड़े वेपन्स की तो हम वो भी करेंगे, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं से हम अपने कंट्री को एस्टैब्लिश करेंगे, हम अपने रशियन अपने लोगों का अपने रशियन लोगों को की सुरक्षा के लिए कुछ भी कर पाएंगे। हमारे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस इस चीज के लिए बहुत काम कर रही है। हमारे यहां प्रोडक्शंस में हमारे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में अभी के डेट में बहुत सारे यंगस्टर्स का हायरिंग कर रहे हैं ताकि उन्हें एक स्पेशली रशियन आर्मी मिलिट्री एजुकेशन दे पाए, सो दैट ताकि वो कभी फ्यूचर में अपनी कंट्री को सर्व कर पाए।